गुरु दे
ਦੇ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੁੱਖ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਸਮਝਾਈ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਕੇ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਜਾਂ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਗਾਉਣਾ, ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਗੱਲਾਂ ਗੁਰਸਿੱਖ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ। ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਚੌਥੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਉਸਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਜੀਵਨ ਜੀਵਨ, ਵਿਚਾਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣਾ ਜੁੜਨਾ। ਆਰੰਭ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਹਮ ਅੰਧਲੇ ਅੰਧ ਬਖੈਰ ਵਿਖਰਾਤੇ ਕਿਉਂ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਗੁਰ ਚਾਲੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਉਸਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲੋ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ, ਬੜੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਕੌਤਕ ਉਹ ਉਸਦੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਕੌਤਕਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਅਗਿਆਨੀ ਹਾਂ, ਹਮ ਅੰਧਲੇ ਅੰਧ ਵਿਖਿਆ ਵਿਖਰਾ ਤੇ, ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਹਾਲਤ ਇਹ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅੰਧਾ ਇਨਸਾਨ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਤੁਰੇਗਾ। ਸੋ ਸਾਡੀ ਹਾਲਤ ਇਹ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਾ ਸਮਝ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਰਾਤ ਦਿਨ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਫਸੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਮਾੜੇ ਹੀ ਖਿਆਲ, ਗੰਦੇ ਹੀ ਵਿਚਾਰ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਦੱਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲੀਏ। ਸਤਿਗੁਰ ਦਇਆ ਕਰੇ ਸਰਦਾਤਾ, ਹਮ ਲਾਵੇ ਆਪਣ ਪਾਲੀ। ਹੁਣ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਇਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ, ਤੁਸੀਂ ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦਾਤੇ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਦਇਆ ਕਰੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਦਇਆ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹਮ ਲਾਵੇ ਆਪਣ ਪਾਲੀ, ਪਾਲੀ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਪੱਲਾ ਪਕੜਾ ਲੈਣਾ, ਆਪਣੇ ਲੜ ਲਾ ਲੈਣਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੜ ਲਾ ਲਓ ਸਾਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਸੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦਾਤੇ ਹੋਏ, ਦਇਆ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰ ਲਿਓ, ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਰਗ ਦਿੰਦੇ ਚੱਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ। ਹਰ ਕੇ ਸੰਤ ਸੁਣੋ ਜਨ ਭਾਈ, ਗੁਰਸੇਵ ਹੋ ਵੇਗ ਵੇਗਾਲੀ, ਵੇਗ ਵੇਗਾਲੀ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ, ਦੇਰੀ ਨਾ ਕਰਿਓ। ਇਹ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਓ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਓ, ਸੰਤ ਜਨੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਮਿੱਤਰ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਸੰਤ ਜਨ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਨ ਭਾਈ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਜਾਓ, ਛੇਤੀ ਲੱਗ ਜਾਓ, ਦੇਰ ਨਾ ਕਰੋ। ਇਹ ਇੰਝ ਨਾ ਜੱਕੋ ਧੱਕੇ ਨਾ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਚਲੋ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਹੀ ਜੀ, ਪਰਸੋਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਸਮਾਂ ਮਿਲੇਗਾ ਫੇਰ ਸਹੀ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਨਹੀਂ, ਲੱਗ ਜਾਓ ਜਿੰਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵ ਖਰਚ ਹਰ ਬੰਦ ਹੋ, ਮਤ ਜਾਣੋ ਆਜ ਕੇ ਕੱਲ ਹੀ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਇਹ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਦਾ ਰਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬੰਨ ਲਓ, ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲਓ। ਜਿਵੇਂ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਪੂੰਜੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨੀ, ਨਾਮ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾਮ ਜਪਣਾ। ਸੋ ਜੇ ਵੱਡਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਬਹੁਤੀ ਪੂੰਜੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਇਕੱਠੀ, ਤਾਂ ਬਹੁਤੀ ਪੂੰਜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਹਨ। ਸੋ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਪਿਆਰਿਆ, ਇਕੱਲਾ ਰਹਿਣ ਦੀ ਥਾਂ ਇਕੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਔਖਾ ਹੈ ਕੰਮ, ਤੂੰ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਕਰ, ਸਤਸੰਗੀ ਬਣ ਜਾ। ਜੇ ਤੂੰ ਸਤਸੰਗੀ ਬਣ ਜਾਵੇਂਗਾ, ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਨਾਲ ਨਾਮ ਜਪੇਂਗਾ, ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਇਹ ਖਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰਸਤੇ ਦਾ, ਇਹ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਛੇਤੀ ਵੱਧ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਚੱਲਿਆ ਕਰ, ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਛੇਤੀ ਰੰਗ ਲੱਗ ਜਾਵੇਗਾ। ਜਿਨ ਹਰ ਜਪਿਆ ਸੇ ਹਰ ਹੋਏ, ਹਰ ਮਿਲਿਆ ਕੇਲ ਕੇਲਾ, ਕੇਲ ਕਲਾ ਲਈ ਤਾਂ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ,
ਮਹਾਰਾਜ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਨ ਦੇਵ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਕਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਪਦਿਆਂ ਜਪਦਿਆਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਰਗੇ ਬਣ ਗਏ। ਔਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚੋਜ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜੋ ਜੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਿੱਕ ਹੋ ਗਏ। ਹਰ ਹਰ ਜਪਨ ਜਪ ਲੋਚ ਰਚਾਨੀ ਹਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਬਨਵਾਨੀ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਸ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੀ ਲੋਚਾ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪਾਂ ਹਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਬਨਵਾਲੀ ਬਨਵਾਲੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉੱਦਾਂ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਥੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਲੋਚਾ ਪੂਰੀ ਕਰੋ। ਜਦ ਨਾਨਕ ਸੰਗਤ ਸਾਧ ਕਰ ਮਿਲੋ ਹਮ ਸਾਧ ਜਨਾ ਭਗਰਾ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰੋ ਫਿਰ ਪੂੰਜੀ ਛੇਤੀ ਇਕੱਠੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਪੱਲਾ ਪਕੜਾ ਦਿਓ, ਅਜਿਹੀ ਸੰਗਤ ਮਿਲ ਦਿਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪਣ ਲੱਗ ਪਾਉਂ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਪ੍ਰੇਮ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਭਾਵਨਾ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਬਣ ਜਾਵਾਂ, ਭਾਵ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨਿਮਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਂ ਮਿਟ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸੰਗਤ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪਾ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ। ਤੇਰੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਮੈਨੂੰ ਅਜਿਹੀ ਸੰਗਤ ਮਿਲੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਇਹ ਜਨਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਫਲਾ ਕਰਾਵਾਂ। ਇਹ ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੂਸਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਵਸ ਹੈ। ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਅਵਸਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਾਸ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ। ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਭੱਟ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਹਨ, ਭੱਟਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਉਸਤਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦੱਸ ਰਹੀਏ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਉਸਤਤ ਵਿੱਚ ਰਚੇ ਹਨ। ਭੱਟਾਂ ਨੇ ਜੋ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਚੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਭੱਟ ਜੀ ਦਾ ਵਚਨ ਹੈ, ਆਮੈ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਸ਼ੁਭ ਕਰੈ ਹਰੇ ਅਗ ਪਾਪ ਸਕਲਨਾ। ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਇੰਨੇ ਸਮਰੱਥ ਹਨ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਯੋਗ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਰੇ ਅਗ ਪਾਪ ਸਕਲ ਮਲ, ਉਸ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਹੀ ਉਸਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪਾਪ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਕਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਹੋਣ ਸਾਰੇ ਹੀ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਵਸ ਕਰੇ ਸਭੈ ਬਲ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਵਸਨੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਮਿਹਰ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਕੇ ਸੇਵਕ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਵਿਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਹਨ, ਪੰਜੇ ਹੀ ਵਿਕਾਰ, ਬਲ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੰਕਾਰ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਮੁਕਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਸਦਾ ਸੁਖ ਮਨ ਵਸੇ ਦੁੱਖ ਸੰਸਾਰ ਇੱਕ ਹੋਵੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਿਹਰ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਰਾਜੇ ਸਨ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦੇ ਸਨ, ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿੰਦੇ ਸਨ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਾਹਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਜੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ, ਜਿਵੇਂ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵੱਲ ਸ਼ੁਭ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਰੋਗੀ ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ, ਇੰਨੇ ਸਮਰੱਥ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਨ। ਫਿਰ ਦੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ
अंगद देव पाशाह जड़े हन ये सुख बख्शते हैं, ये मेहर करते हैं। गुरु नाम ने तो दरियाओ जन्म हम काल को वे गुरु नाम नदियां का दरियाओ है जिस दे गुरु अंगद देव पाशाह त्रुटते हैं उसके कारण नौ नदियां आ जाती हैं। जिम दसम पाशाह का वचन है ना, एक बहादुर सिमरिया घर नौने दे आवे ताए सब थाई हुए साए। गुरु तेग बहादुर पातशाह नु सिमरो तां घर ते नौने दियां आ जांदियां, पर माया दी कमी नहीं रह जांदी, सारी पदार्थ आ जांदे फिर वह सारे थाई सारे ही होंदे। इस तरह गुरु अंगद देव पातशाह दे बारे पटकी ने यह वचन कीता, सुख हर कल गुरु सेविया ऐन सहज सुपाहे दर्शन पर सह गुरु का जन्म मरत है। कल भट जी कहते हैं कि अजिहे गुरु अंगद देव जी नूं सिमरिया करो, याद करया करो, धन श्री गुरु अंगद देव जी, धन श्री गुरु अंगद देव जी, धन श्री गुरु अंगद देव जी, मन विच चितारिया करो गुरु अंगद देव जी के गुणा नूं, उन्हां दे कीते हुए कारजां नूं याद करया करो, वेखो की होएगा, जन्म मरण का दुख ही कटिया जाएगा। ऐसा नाम ऐसी हिले बुलाएंगे, ऐसा की संगत बख्शेंगे, अगर जन्म मरण ही कटिया जाएगा। अजिहे गुरु अंगद देव जी का दर्शन करसना की होता है, चरण छोह प्राप्त करनी एक दर्शन है, एक परसना है, जिवें आप गुरु ग्रंथ साहिब जी नूं आके मत्था टेकते हैं, परकर्मा करे दर्शन हैं। परसना की है, महाराज जी हजूरी च बैठ के कुछ कहना, कुछ सुनना, गुरु की बाणी गुरु के वचना पढ़ना, यह परसना है। जब शरीर सन महाराज उदो शरीर परसते सन, महाराज शरीर की सेवा करते सन, इस तरह ही उन्होंने चरणों हाथ लाते सन। ये भगतान का देखो कि यकीन है, सागे भी इन्ना यकीन नहीं अजे तक बनया। देख लो भगतान को बहुता चेर नहीं महाराज के को रहे, पर कमाल का यकीन आ गया कि गुरु अंगद देव जी का दर्शन प्रसन्न करने के सारा जन्म वार नहीं कटिया, सारे दुख दूर हो जाते हैं। नौ नदियां के दरिया वग पे घर अखुट प्रकारे आ जाते हैं, सारे दुख दूर हो जाते हैं, विकार तो मुक्ति हो जाती है, सुख आ जाता है। ये गुरु अंगद देव पाशाह की महिमा है जी गुरु ग्रंथ साहिब में दर्ज है। इस तरह ही सत्ते ब्रह्मंड ने भी बड़ी महिमा की है गुरु अंगद देव पातशाह जी। अजिहे सतगुरु जी का प्रकाश 1504 ईस्वी में मते दी सरां ये फिरोजपुर जिले च हुंदा सी, हुण कहिंदे कि मोगा जिला बन गया, मोगे जा गया। यह मते दी सरां माता इक जिमीदार सी जिसने इत्थे सरां बनाई सी, सहज सहज पिंड वस गया, फिर उजड़ गया, फिर एक नागे साधु ने इसनों वसाया, इसनों नागे नागे की सराह भी कहते हैं इस नगर में ही। सो इस नगर के भाई वेरूमल जी जो इस पिंड के मनीमी का काम करते, उस समय का जो हाकम से उसका सारा हिसाब किताब वो रखते, बड़े अमीर सन, चंगी अखा मिलती सी इन्हों, होर भी इन्हों की काफ़ी जायदाद सी। सो इतें रेंदे सन भाई फेरूमल जी, इन्हों के घरों से माता दया कौर जी, इन्हों के घर के अज के दिन गुरु अंगद देव पातशाह का प्रकाश होया। जन्म तो बच्चे का नाम लहना रखा गया, बचपन का नाम इन्हों का लहना से, इन्हों भाई लहना लिखा है सारे इतिहास। समा आया ये पिंड उजड़ गया बाबर दे हरदे दे नाल, इतों फिर ये सारा ही परिवार उठ के हरीके पत्तन जिथे सतलुज ते ब्यास दरिया इकट्ठे होंदे हन, इस पत्तन दे ते उत्थे पिंड है हरीके, उत्थे चल गया, उत्थे रहे, उत्थे रिश्तेदार सन कुछ उन्हां कोल रहे, उत्थे कामकार शुरू करन लगे, दुकान खोली चली नहीं। उठ के इन्हों की भूगा
भाई फेरू महाराज जी जिहड़े सन इन्हां दी धर्म दी भैण बनी हुई सी माता सवराई एक हजूर साहब व्याही हुई सी एंड कह लिए कि जिहड़ी पिंड दी कुड़ी व्याही होवे उहनूं सारे भैण कहिंदे हन जिथे जिहड़ा मिलदा है सो इस तरह धर्म दी भैण सी इन्हां दी उहनूं सुनेहा भेजा कि इत्थे साडा काम चलिया नहीं है दसो की करिए सियानी सी काफ़ी देर तो रही सी इतने गुरु नानक पातशाह की पाशा से गुरु नानक पातशाह इस नगर पहले ही कई बड़ी आ चुके सन खडूर साहब के सो इतने माता सवराई ने कहा भी तुम इतने आ जाओ सारा परिवार खडूर साहब आ गया इतने फिर आके उन्होंने पंसारी की दुकान चंगा कारोबार चलिया बहुत सोहना कारोबार चलिया देवी के भगत सन सारा परिवार हर साल ही देवी की यात्रा से जाते सन जो मत्ते की सराज ने उदों भी जाते सन इतने आ के इन्हों के संगी कई बन गए इतने खडूर साहब के भी जानता भाई फेरू महाराज जी कुछ समय बाद चलाना कर गए भाई लहना जी जवान हो गए इन्हों का विआह हो गया सी नेड़े पिंड संघर है इतों की माता खीवी जी तुम्हें चंद की लड़की से इस विह हो बड़ी नेक सी जड़ी से सो इन्होंने घर के दो लड़के पैदा है दो लड़कियां दातू जी दासू जी दो लड़के पैदा हुए बीबी अनोखी जी बीबी अमरो जी दो लड़कियां खडूर साहब के अपना कारोबार कर रहे चंगा सोहना काम सामभ लिया भाई लहना जी ने जिमें फेरू महाराज जी उन्होंने पिता जी देवी की यात्रा करते सन हर साल ज्वालामुखी जाते सन नाग संघ लैके जाते सन माता देखा गाँवते जाते सन पैरों में घुंगड़ियां बजियां इस तरह ही भाई लहना जी ने करना शुरू कर दिया एक दिन परमेश्वर की खेड गुरबला करम प्रगट होया खडूर साहब जी भाई जोर नाम का गुरसिख गुरु नानक पातशाह का सिख रहा गुरु नानक पातशाह जिथे जाते सन उथे ही उतों दंतान बाणी जुड़ शब्द न जोड़ देंगे सन कहते शब्द न जुड़े रहो संगत कर धर्मशाला बना लो इतने इकट्ठे होया करो सारे मिल के शब्द गाया करो ये सतसंगी से बड़ा गुरु का प्रेमी से हर वेले बाणी का जाप करता रहा एक दिन बाहरों जा रहा घर वालों जा रहा है रस्ते भाई लहना जी उन्होंने मिल गए भाई लहना जी भी जवान हो गए सन भाई लहना जी पिछे पिछे भाई जोत जी अगे अगे भाई जोत जी बाणी पढ़ते जा रहे सन जी बोल के भाई लहना जी के कन्नी गुरबाणी जी जो तक पई तो सुन के हैरान हो गए कहते ये तो मेरी कमाल की बाणी है भाई जोत जी पढ़ रहे हैं आवाज मारी भाई साहब जी एक मिनट रुको रुके कहते किसकी बाणी पढ़ रहे हो तो बड़े शब्द जेड़े खिंच पाई है मेरा मन खिंचया गया तो वाल कहते गुरु नानक साहब की बाणी है भाई लहना जी ने तुरंत पूछा गुरु नानक पातशाह कितने हैं कहते वो तो अजकल करतारपुर रावी नदी के कंघे उन्होंने नगर साहब पहला सारी दुनिया से घूमते रहे उपदेश देंदे रहे तारते रहे लोगों हूँ इतने नगर वसा लिया है इतने ही हूँ सत्संग जुड़िया है खेती का काम करते हैं सिखा सिख खेती कराते हैं कहते फिर असि मिल सकते हैं अजय हाँ मिल तो नहीं सकते भाई संघ जाते तो तुम मिल लो भाई लहना जी ने उदा ही मन बना लिया कि ऐलकी देवी के दर्शनों में जावे ज्वाला मुखी रस्ते गुरु नानक पातशाह के जरूर दर्शन करके जावे पहला मन जदा तैयार होया साल बाद उस रस्ते लंघ रहे सन जिसे करतारपुर है दरिया रावी पार करके उतों अगे ज्वाला मुखी अगे जान जम्मू कश्मीर वाल पठानकोट के रस्ते इधर निकलते सन सो रस्ते जो रावी नदी के कंघे गए पता लगा करतारपुर यह नगर है अपने संगियों को कहते भाई तुम इतने बैठ जाओ मैं ना इतने
एक रब का प्यारा रहा है, मैं उसके दर्शन करने हैं, बड़े चिर की मांग है, तो मैं उसके दर्शन करके हमने ही आया। वो बैठ गया भाई लहना जी को चढ़े हुए सन घोड़ी के सवार होते जा रहे थे, पिंड वालों सोचते जा रहे थे कि मैं तो गुरु नानक देव जी को वेख्या नहीं है, मैनू की पता लगे गुरु नानक पातशाह केड़े हैं, किवें बना किनू पुछा। थोड़ी देर थोड़ी ही दूर गए, एक बजुर्ग सामने तुरे आते दिसे, उन्होंने देख के पूछा बजुर्ग इतने गुरु नानक देव जी रेंदे हैं करतारपुर, मैं उन्होंने दर्शन करने हैं, पूछा कितों आए हैं, खडूर साहब तो आए हैं, खडूर नगर जिस का नाम खडूर से, फिर गुरु अंगद देव जी के इतने आने का खडूर साहब आ गया। कहते आ जाओ तुम आ जाओ साके नाल असं तुम उ लै जाने छाने। बजुर्ग कोई होर नहीं से तो आप ही गुरु नानक देव जी सन, आप ही सिख नो लैन आ गए। गुरु महाराज तुरे तुरते गए, घोड़ी चढ़ के भाई लहना जी तुरे गए, जो ही हवेली कहते हैं उसे लिखा हवेली हवेली आई, कहते उ घोड़ा बन उसे किले के नाल सामने जो कमरा है उत्ते बैठे होने उ जाके दर्शन कर लो। घोड़ा बन के भाई लहना जी जो गए जाके मत्था टेकया, मत्था टेके तम क्या वेख्या है तो उही बजुर्ग हैं जिहड़े राज मेरे नाल आए हैं। कहिंदे तुसीं ही गुरु नानक देव जी सी, बड़ा पछताव कीता महाराज मैनू माफ कर दो, मैनू वड्डी भुल हो गई, मैं घोड़ी ते चढ़िया आया ते दुर्गे नाल आए, इस बड़ी वड्डी बेवती हो गई। महाराज ने कोई गल नहीं, भाई तू सानू मिलने वास्ते आया सी, ना किया तेरा दस प्यार ना बिठा लिया। कहते मेरा ना तो लहना है, मैं खडूर तो आया। कहते फिर की होगा, जो लहनेदार होंगे सन घोड़िया से चढ़ के आते हैं, उदो शाह जो सन जो करजा लैन जाते सन घोड़िया से चढ़ के जाते, तू साडे कोल कोई लैना है असी तेरा कुछ देना है, इस करके कोई चिंता ना कर, कोई व्यर्थी नहीं हुई, बैठ जा आराम दे नाल। महाराज के वचन सुने बड़े प्यार दे नाल, बड़ा प्रभाव। बस फिर की से शाम तक बैठे रहे, नाल दे साथी बीकते रहे, चलो हूँ आता हूँ आता, शाम पैगी। जब शाम पैगी तो नाल दे साथियों ने बंदा भेजा, जाओ पता करके आओ की गल होगी लैने। आया पता किया, लैने मिले लैणा जी, कहते भाई तुसी जाओ हूँ, जो मैं उतो ज्वालामुखी देवी तो लैना सब तो मैं इतने ही मिल गया, तुसी जाओ सारे। सो वो तो अगे चले गए भाई लहना जी महाराज के कोल रहे। जो वापस आए वापस आके फिर महाराज ने कहा भाई लहना जी आओ चलिए पिंड, कहते नहीं भाई मैं तो हम इतने रहांगा, तुसी जाओ पिंड सुनिया ने तो ठीक ठाक है सब कुछ। जो महाराज की आज्ञा होगी फिर मैं पिंड आवाँगा। समा लंघता गया, घर के बड़े चिंता तो हुए, पत्नी भी बच्चे भी। सो इस करके भाई लहना छे महीने महाराज को सेवा करते रहे, सिमरन करते, संगत करनी, सेवा करनी। छिया महीनों बाद गुरु नानक पातशाह ने आप क्या जहाँ भाई प्रकाश ने अपने परिवार को मिलया, छे महीने हो गए उड़ीक देहांत महाराज की आज्ञा लैके चले गए। तीन दिन खडूर साहब रहे, उतों फिर वापस आ गए, दिल ही नहीं लगा उ आके। फिर नाल पाउंदिया लूण दी पानी चुक लिया, लंगर विच लूण पाउण वास्ते सब्जियां बनदियां सन। सो वो पंड लूण दी घर रखी, माता जी नूं पुछिया कित्थे हन, महाराज कहिंदे बाहर खेतां विच हन, नाल सिखां दे उत्थे कम कर रहे हन। जाके देखिया झोने दे खेत विच महाराज विचकार खड़े सिखां नूं लाया होया, झोने दे विच जिहड़े होर कुकी उगदी है, कुकी उगदे समान घर उन्होंने पक रहे सारे पानी में से, सारे सिख जड़े कपड़े लिबड़े हुए चिकड़ सी पानी सी। भाई लहना जी भी महाराज के कोल चले गए, मत्था टेकया, मत्था टेक के कुछ नहीं बोले, वो भी गुरसिखा वेख के लग पे कुके मुके, पर दुकान का काम करते जो कि बाहर झोने बाजार झोना को गया। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਬੂਟੇ ਝੋਨੇ ਦੇ ਬੂਟੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁਰਖਾ ਇਹ ਤੇ ਵਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ,
तू इंज कर आज रख पिया है तू इकट्ठा कर ले। भाई लहना जी ने बड़ा सोहना जो रेशमी सूट पाया होया सी। भाई लहना जी ने यह नहीं वेखा मैं कपड़े ला लवा उस तरह ही लगते सारा घर इकट्ठा किया सारे कपड़े लिपट गए। जब शाम पे तुरन लगे भाई लहना जी ने गुरु नानक पातशाह कहते लाया भाई तू इदा कर कपड़िया का की हाल हो गया गंदे घर की पंड चुका पानी चुन गया चिकड़ करता पानी चुकी जाए सारा मंदा हाल शरीर भी सारा लिपट गया घर आए घर सुटिया जाके घर माता जी वेख के हैरान हो गए कहते एक कीता महाराज तुसा ये अजे हूँ हटूर तो आया इन्ना लम्मा सफर करके सिर पर पानी चुका की घर गुरु नानक पातशाह ने उस वे माता तृप्ता जी ने कहा नहीं देखो यह घा की पंड नहीं है। ये माता सुलखणी जी ने कहा यह घा की पंड नहीं है ये तो वेखो तुम ध्यान जब देखा सिर के शतर झुल रहा है। भाई लहना मोहन जी जब कपड़िया वेख्या कहते कपड़े वेखो चिकड़ता नहीं है जब कपड़े वेखा केसर लगा हुआ दस है ये शुभ शगन दिन है। महाराज गुरु नानक पातशाह कहते राजभाग के मालिक बनेंगे इन्होंने सिर के गुरियाई का शतर चलेगा। सो इंज फिर सात साल भाई लहना जी ने घालना कर ली गुरु अंगद देव जी के रजा में गुरु नानक पातशाह रजा च रह के हर हुकम नूं मन्निया और इतों तक कि जो मुर्दा खाने वास्ते भी गया वह भी खाने लिए तैयार हो गए। जब भाई लहना जी मुर्दा खाने वास्ते तैयार उस वेले फिर गुरु नानक पातशाह ने उठा के गले ला लिया कहते लहना तू प्रवान हो गया तू हुण लहना नहीं जो लहना सी लै लिया आ चली हुण घर। घर आ गए संतां कट्ठियां हुई महाराज बड़े आराम दे विच सहज दे विच हन। पहला बड़े गुस्से सन जो गए सन जंगल वल सिखां नूं भजाउंदे सी टंगे मार मार के हुण शांत सन संतां कट्ठियां कीतियां कट्ठियां करके परिवार नूं वी सद लिया भाई लहना जी नूं उस स्थान ते बिठा लिया जिथे महाराज आप बैठ के उपदेश दिंदे सी बख्शिश कर दित्ती भाई लहना जी ने गुरगद्दी बख्शिश कर दित्ती आप मत्था टेकिया गुरु नानक पातशाह ने पंज पैसे नाली रख के बाबा बुढ़ा जी नूं कह लो इन्हां दे तिल गुलाब करिया ही साडे तों बाद ये गुरु बन के सिखां इसे तरह फिर सारे गुरसिखां नूं माता जी ने कहा सुलखणी जी उन्होंने मत्था टेकिया पुत्रा ने कहा उन्होंने टेकिया वो कहते ना ना ये तो जो जिथे का नौकर है सिख है ये असि क्यों मत्था टेकिया गुरु के पुत्र हैं। सो फिर थोड़ा वाद विवाद भी चलिया घर महाराज जी ने गुरु अंगद देव जी ने कहा जाओ गुरु साहब चल जाओ उसे नाले धकार विहार भी करो अपना बच्चों भी वेखो नाल संगत जोड़ो गुरु के लंगर चलाओ पे गुरु साहब आ गए गुरु साहब विचार करे आदि गुरु अंगद देव जी ने बड़े महान काम किए इस स्थान से आके भाई पाले वाले के अनुसार गुरु नानक साहब जी का सारा इतिहास जोड़ा है उसे लिखवाया पाले तो सुन के पैड़ा मुखा खतरी सुल्तान बुरदान सद्या ने सारा इतिहास लिखा जन्म साखी भाई पाले वाले सारी लिखवाई इस गुरमुखी अखर ये पहला इदा के नहीं सन होंगे जो हम गुरमुखी अखर ये शकल जी अखर उगाया तो है सी पहला भी लेकिन अखर इदा के लंबे अखर होंगे जो उर्दू के अखर होंगे उदा के अखर शार्ट हैंड के जिदा होंगे महाराज ने आप ही गुरमुखी अखर गुरु अंगद देव जी ने तैयार किए इन्होंने अनुसार भी अगर सारी बाणी भी लिखवाई इतिहास भी लिखाया और बच्चों ने कैदे बनाए उन्होंने सिखाने के वास्ते गुरमुखी सिखाई फिर उन्होंने बाणी सिखाई गुरु के लंगर चलाए माता खीवी जी ने लंगर का इंचार्ज बनाया जेडे खीर वाला खीर वाली रोज ही घ्यो वाली खीर खवाते संगत इस तरह कुश्तियां के प्रबंध किए नौजवानों के महाराज आप वेखते उन्होंने बड़िया बख्शिशां एंड बेहद बख्शिशां करते हुए गुरु के चौधरी उपदेश दिता बड़ा शराबी सी शराब पीणों हट जा तेरी मिर्गी हट जाएगी मिर्गी हट गई महाराज का वचन मान के
पर फिर उन्हें पी दे फिर उन्हें मिर्गी मैगी मौत होगी। सो इस तरह इसे तीन शिव ने तपा से हंकार दूर किया और महाराज ने मेहनत काम किए हिमालयू के हंकार इतने नीवा किया। इतने फिर 1552 ईस्वी में खडूर साहब के ही महाराज गुरु अमरदास जी ने गुरगद्दी बख्श के जो जो समा गए। सो ये महान गुरु दियाँ कुछ संखेप गल् सन जिड़िया सतगुरु जी की बख्शिश के नाम साझिया की सारे बहुत बहुत बधाई हो। दुध का लंगर सारे छक के जायो फुला चुका देखे मां वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।